ये कैटेगरी 1 से लेकर कैटेगरी 5 के हवा से पैदा होने वाले तूफ़ान का कंपैरिजन है। कैटेगरी 1 के तूफ़ान से हल्का फुल्का नुकसान हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें अपनी जगह पर मुंजमद रहती हैं। कैटेगरी 2 के तूफ़ान में घर की खिड़कियां टूट सकती हैं और दरख्त काफ़ी हद तक मुड़ जाते हैं। कैटेगरी 3 के तूफ़ान से घर के दरवाजे तक उखड़ जाते हैं और इसमें घर की छत का भी नुकसान होता है और दरख्त गिरने लगते हैं। कैटेगरी 4 के तूफ़ान में तो घरों की छतें पूरी तरह उखड़ जाती हैं, जिसकी वजह से बड़ा नुकसान होने का खदशा बढ़ जाता है। और कैटेगरी 5 का तूफ़ान विंड स्केल पर सबसे हाईएस्ट लेवल का तूफ़ान है, जिसके नतीजे में घरों की दीवारें भी उखड़कर गिरने लगती हैं और बड़े नुकसान का अंदेशा होता है।